हैं चाचा, कितने मीठे मीठे कोयल से खराटे हैं। आप क्या जानो चाचा कि हमने कैसी रात काटे हैं। वाह चाचा, आंखों में आंसू आ गए आपके खराटे सुन के। इतने मीठे खराटे मैंने जिंदगी में कभी नहीं सुने चाचा। बहुत तेज खराटे लो चाचा। एक कंपटीशन चल रहा है, देखिए। एक इधर एक इधर। सारी रात नींद की ऐसी तैसी कर दी मेरी। वाह चाचा, क्या बात है। पानी की बोतल भी रख रखी है। उबासी भी चल रही है, खराटे भी चल रही है। ये अद्भुत शख्स पहली बार देखा मैंने। उठ गए चाचा। चाचा, ए चाचा, चाचा, जो रात को खराटों से आपने ऐसी तैसी की है मेरी। खराटे आते नहीं आपको हैं? कभी नहीं आते आपको, खराटे आते ही नहीं। चाचा वो खराटे आते ही नहीं। सारी रात खराटे चले, कह रहे चाचा वो खराटे आते ही नहीं। ये देखो, शाबाश चाचा, आई लव यू चाचा। आपने जो खराटे लिए हैं कोयल जैसे। चाचा, ये जो आप खराटे ले रहे थे रात में, कहाँ से ली इसकी शिक्षा आपने? नहीं बताओ, इधर आओ। सुनो तो सही, ये तालीम कहाँ से लिया आपने खराटों की, जो सारी रात आपने तबाह की है मेरी? बताओ तो सही चाचा जी, कहाँ से सीखी है? कहाँ से सीखा जाता है आपने? खराटों का प्रशिक्षण कहाँ से लिया आपने?